अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब यूट्यूब चैनल पे मैं बशीर अहमद खालू आई। सुबह सुबह की मैंने कहा कि वीडियो बना के दिखाते हैं दोस्तों को। सुबह का टाइम था, बकरियों को हमने गंदम देनी शुरू कर दी है और जिस तरह हमने गंदम दे रहे हैं वो भी दिखाते हैं किस तरह दे रहे हैं। माशाल्लाह सुबह का सीन है, सुबह इंशाअल्लाह काम जारी है। ये इस तोड़े के अंदर गंदम डाल के आते हैं। हर बकरी को बाहर निकाल के हमने बहुत काफ़ी नुकसान उठाया कई बार। जो एकदम हम गंदम जब डाल देते हैं, एक बकरी बहुत जल्द खा जाती है और एक बकरी बहुत देर से। जो बकरी बहुत जल्द खा जाती है वो उसको ख़राब कर जाती है गंदम। हमने जो इसकी लिमिट रखी है, ये अंदर स्टील का गिलास पड़ा हुआ है, ये हर बकरी को सुबह सुबह ये स्टील का गिलास इसको दे देते हैं। हर बकरी अपना अपना, कुछ जो बड़ी बकरी होती हैं वो अंदाजे के मुताबिक थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिया जो दूध दे रही है, या इस तरह अगर बंदा करे तो, या ये जो बकरा खड़ा है इसको। बाकी सब की लिमिट वैसे बराबर है मेरी। अल्लाह पाक खैर करे। इनमें से फ़ायदा ये है, हर बकरी को खुराक अपने हिसाब से पूरी मिलती है। मैंने तो बहुत तजर्बा किया है, क्योंकि हर बकरी कमज़ोर नहीं होती तो टाइम लगता है। अगर दो बट्ठल लगा लिए ना एक साइड पे, यानी कि दो दो बकरियों को खुराक, ये बकरी बहुत टाइम लगाती है, यानी कि तकरीबन 10 मिनट लगाती है, 5-6 मिनट लगाती है। कोई बकरी इस स्टील वाले गिलास पे 1 मिनट भी नहीं लगाती। तो इस तरह काम चलता है। बाकी अल्लाह पाक खैर करेगा। ये हम गंदम दे के फिर करेंगे ये सफाई करके, लड़का जो है ना लहसुन काटने गया हुआ है, ये सफाई करके, ये खुरलियों की सफाई करके फिर इंशाअल्लाह डालेंगे 2 बार, सुबह और शाम लहसुन। फ़िलहाल हमने मुख्तसर खुराकें दी हुई हैं, एक गंदम 2 टाइम लहसुन, हर के बंदरों खुरलियाँ। ये रात का बच्चा हुआ है, ये गाय के अंदर डालेंगे। बाकी अल्लाह पाक खैर करे। फ़िलहाल हम 2 खुराकें दे रहे हैं, गंदम और लहसुन 2 बार देते हैं। पानी बहुत जल्द पिलाते हैं, एक बार बर्तन डाल देते हैं, 2 घंटे के बाद वो खाली होता है। पानी बहुत पी रहे हैं आजकल। अल्लाह पाक खैर करे। ये सुबह सवेरे का सीन है, मैंने कहा दिखा लूँ, अल्लाह खैर करेगा। तो बस बकरी ने खुराक खा ली है तकरीबन, तो बस चेंज करते हैं बकरी। सारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, मेहरबानी।